सो फ्रेंड्स देखिपे मु ऑफलाइन मार्केट गोटे छोट इमर्सन वाटर हीटर किणी आनी तो नॉर्मल आप कॉफी चाह करने तो भाविले आप सहित भिडियोटा सेयार करदेवी। तो चलो देखिए फ्रेंड्स कौन कौन कमी मिलूँ तो यहाँ मत ऑफलाइन मार्केट रे लोकल मार्केट 70 टଙ୍କା पड़ा तो गोटे हाथ में खोलुची तो टिके प्रोब्लेम होची। ओके फ्रेंड देखिपे आई थिंक पापुली साइज संगे सामान तो केते छोट एलिमेंट हीटर रही जाउची। ओके तो चलो टेस्ट करिबा। तो यहाँ फ्रेंड्स 250 वाट मिल जाउची आई थिंक 250 वाट कंपनी कौन अच्छी 250 वाट्स बेड कंपनी रो। तो चलो देखिए पानी फास्ट एथम फ्रेंड्स मुझे देची तो यहाँ फास्ट टाइम यूज करुच्ची। तो चलतु फास्ट को इनसर्ट करना फ्रेंड्स पानी को लोड कर देची तो ताको ऑन करवा आई थिंक स्विच ऑन करवा तो अब ऑन करुच्ची। तो वेट करवा केते टाइम रे ये तेरा बबल आछी हीट होची। फ्रेंड्स विदिन 5 सेकेंड रे ऑलरेडी हीटिंग स्टार्ट हो गला और देखिए बबल आसी आरंभ हो गला ये आप शो होचे कि नहीं। तो 70 रुपीज प्राइस फ्रेंड्स भल अच्छे जस्ट देखार अच्छे के दिन चलला। फ्रेंड्स अब देखिए बंद कर देकी प्लग काटिदेवा सेफ्टी। तो फ्रेंड्स प्लग रे काटी देची देखिए पानी गरम हो नहीं फ्रेंड्स। हाँ फ्रेंड्स पीवाई तो सफिसीयंट थी आई थिंक फ्रेंड्स 1 मिनिट रे गोटे देखिए कॉफी मग फुल आराम से इजिली गरम हो पारे 1 मिनिट ठू भी कम आई थिंक 40 सेकेंड एनफ मैंने पानी पीवाई फिलहाल तो ये तो बहुत मैंने सफिसीयंट पीवाई पानी हो जाए। फ्रेंड्स वीडियो केमती लगे वीडियो को भल वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिखाँ फ्रेंड्स।